वीडियो आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे तो लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन। नए नए डीजे गाना सबसे पहले सुनने के लिए अगर आप भी चाहते हैं नए वीडियो एवं नए हमर मौगी नहीं वो काम करता, हमर मौगी नहीं वो काम करता, हमर मौगी नहीं वो काम करता। इतना पलंग पर बैठ के आराम करता, इतना कुर्सी पर बैठ के आराम करता। गे मैयो छबल में रोई टांग करता, छबल में दोनों टांग करता। इतना पलंग पर इतना कुर्सी पर बैठ के आराम करता, हमर मौगिया नहीं वो काम करता। दिन विचों तेरे लिए टाइम कट के करदा मैं प्रॉमिस मिलने आऊंगा। मैनू पता है तू फैन सलमान खान दी, ओदे गाने गा के तेनू मैं